बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग ट्रेनिंग के इस कोर्स में, इस क्लास में मोबाइल फ़ोन रिपेयर करने के लिए एक बहुत अहम टूल के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। इसको हॉट एयर गन, सोल्डरिंग स्टेशन, रीसोल्डरिंग मशीन, एसएमडी रीवर्क मशीन कहते हैं। और आज हम बताएंगे कि आपने काम के दौरान इसका एयर और टेम्परेचर कैसे सेट करना है, इसकी नोज़ल को कैसे एडजस्ट करना है, और इसकी ये इंडिकेटर लाइट काम के दौरान हमें क्या बताती हैं, ये हम आज आपको समझाएंगे। मोबाइल फ़ोन रिपेयर करने के लिए ये बहुत अहम टूल है। टूल्स का ही आपको सबसे पहले इस्तेमाल सीखना होगा, फिर आप हर तरह के मोबाइल फ़ोन को बआसानी ठीक कर सकेंगे। अगर आपको टूल्स ठीक इस्तेमाल नहीं आता या काम करने के दौरान आप ठीक टूल यूज़ नहीं कर रहे, तो आपकी एफ़र्ट्स के बाद भी आपको कोई बेटर रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। इसलिए टूल्स का इस्तेमाल बेहतर सीखें। रीसोल्डरिंग स्टेशन आपको बहुत से डिज़ाइन में और बहुत से स्टाइल में मिलेगा, लेकिन अगर आप स्टार्ट में हैं, अभी इनिशियल में आप काम स्टार्ट कर रहे हैं, तो 850 मॉडल का रीवर्क स्टेशन ख़रीदें। ये किसी भी कलर में हो, लेकिन 850 का बेटर है। इसके लिए किसी ख़ास कंपनी का भी मैं रिकमेंड नहीं कर रहा, आप किसी भी कंपनी का ख़रीद लें, लेकिन 850 मॉडल या 850A, 850D, 850 प्लस, ये कोई भी आप ख़रीद सकते हैं। कंपनी जब आप लेने के लिए जाते हैं ना, तो जो दुकानदार होता है उसके पास जो भी पड़ा होता है वो उसकी तारीफ़ कर रहा होता है, ये बेटर है। इसमें ये जो वेरिएबल लगी हुई है, ये एयर एडजस्टर है। इसकी मदद से हम अपनी ज़रूरत के मुताबिक एयर एडजस्ट करेंगे। और ये हीट एडजस्टर है, हम काम के दौरान हीट कहाँ पर सेट करनी है और एयर कहाँ पर सेट करनी है आपको बताएंगे। और ये जो हैंडल है, ये नोज़ल है, इससे गर्म हवा खारिज होती है, तो इसकी मदद से हम काम करके आपको दिखाएंगे आज। इसकी जो आगे नोज़ल लगी हुई है, ये आप को अपनी ज़रूरत के मुताबिक एडजस्ट करना होगा इसे। तो आप जब मार्केट से ये ख़रीदते हैं तो बहुत सी आपको नोज़ल मिलेंगी, स्पेयर भी ख़रीद सकते हैं, लेकिन 850 जो मॉडल है उसके साथ ये 3 नोज़ल मिलती हैं। तो आप इसमें से दरमियान वाली नोज़ल जो है वो 6M की होती है, तो वो ही यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर है। आपके मोबाइल फ़ोन में छोटे बड़े पार्ट उतारने के लिए बेहतर है। जब आपने इसकी मदद से काम करना हो तो उसी वक्त इसे ऑन करें और नोज़ल हटा लें, और जब काम कर लें नोज़ल रखें वापस और इसे ऑफ़ कर दें, तो ये बेटर है, बेटर रिज़ल्ट देगी आपको। इसकी लाइफ जो है बेटर रहेगी। और जब हम इसे ऑन करते हैं तो देखेंगे कि यहाँ पर ये 2 इंडिकेटर लाइट्स ऑन हो गई हैं। एक लाइट एयर की है, जबकि दूसरी लाइट हीटर की है। और जब हम इसे बंद करते हैं तो हीटर फ़ौरन ऑफ़ हो जाता है। हीटर के इंडिकेटर बंद हो गया है, लेकिन एयर चलती रहती है। और इस नोज़ल के अंदर हीटर होता है। कुछ देर बाद एयर इसको हीटर को ठंडा करके ऑटोमेटिकली तकरीबन 10 से 15 सेकंड तक ऑफ़ हो जाएगी। और हम ज़रूरत के मुताबिक इस वेरिएबल की मदद से एयर सेट कर सकते हैं, और ऐसे ही यहाँ पर हीट भी सेट कर सकते हैं। बाज़ हॉट एयर गन आपको ऐसे मिलेंगी जिसमें यहाँ पर इंडिकेशन के लिए 4, 5, 6 ये पॉइंट्स नहीं लिखे होते, बल्कि यहाँ पर टेम्परेचर लिखा होता है 250 सेंटीग्रेड, 450 सेंटीग्रेड। अब आपने इसको कहाँ पर सेट करना है एयर और टेम्परेचर के लिए, हम आपको इसी लेक्चर में आगे बताने लगे हैं कि काम करने के दौरान आपने ये इसकी एडजस्टमेंट कैसी है। ये देखेंगे नोज़ल से, देखें आप, जब हम हीट बढ़ा रहे हैं तो हीटर का टेम्परेचर भी बढ़ रहा है, और इसी तरीके से एयर भी यहाँ से कंट्रोल होती है इस वेरिएबल से। आपको कुछ हॉट एयर गन ऐसी मिलेंगी कि आप बिल्कुल एयर बंद भी कर दें तो फिर भी बहुत ज़्यादा एयर आ रही होती है और काम के दौरान पार्ट्स उड़ जाते हैं। उस सूरत में आप नोज़ल को यहाँ से खोलें और थोड़ा सा आगे कर लें, और फिर एक्स्ट्रा एयर यहाँ से रिलीज़ हो जाएगी और आप बेहतर काम कर सकेंगे। जब हमने कोई पार्ट उतारना हो, डीसोल्ड करना हो, तो आप
ہیٹ کو 0.56 پر یا 350 اور 450 سینٹی گریڈ پر سیٹ کر لیں، اور ایئر کو آپ 4-5 پر سیٹ کر لیں۔ لیکن جب آپ نے کوئی پارٹ سولڈ کرنا ہو، لگانا ہو، تو اس وقت ٹمپریچر سیم رکھیں کیونکہ میلٹنگ پوائنٹ سیم ہوتا ہے، لیکن اس وقت آپ ایئر کم کر لیں۔ ایئر اگر زیادہ ہوتی ہے تو پارٹس جو ہوتا ہے وہ اڑ جاتا ہے، اڑنے کا ڈر ہوتا ہے۔ اس لیے جب بھی آپ نے اسے لگانا ہو پارٹ کسی کو، تو آپ ایئر تھوڑی سی کم کر لیں جبکہ ٹمپریچر سیم رکھیں۔ جب ہم پی سی بی کو سی ٹی سی کی مدد سے واش کرتے ہیں تو اسے ڈرائی کرنے کے لیے بہت کم ہیٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اور ایئر بڑھا لیں اس صورت میں، یعنی کہ جیسے آپ کا ہیئر ڈرائر کام کر رہا ہے تقریباً اس سچویشن پر اس کو سیٹ کریں۔ اب آپ کو میں بتاتا ہوں کہ آپ نے اس کو استعمال کرتے ہوئے پارٹس کو کیسے سولڈ اور انسولڈ کرنا ہے۔ ہم آپ کو موبائل فون ریپیئرنگ ٹریننگ کے اس کورس میں موبائل فون کھولنا بند کرنا سکھائیں گے، موبائل فون کی ریپیئرنگ میں استعمال ہونے والے ٹولز کا استعمال سکھائیں گے، پارٹس کی انفارمیشن دیں گے، ڈیڈ فون ریپیئر کرنا، اور انشاءاللہ سمارٹ فون پر پریکٹیکلی کام سکھائیں گے آپ کو۔ اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ ری سولڈرنگ اسٹیشن کی مدد سے آپ پارٹ کیسے اتارنا ہے۔ آپ اس کی نوزل کو تقریباً 90 یا 60 کے اینگل پر رکھیں، اس کو ایک جگہ پر نہیں روکنا، بلکہ جو پارٹ اتارنا ہو اس کے سائڈ پر موو کرتے رہیں تاکہ ایکولی یہ جو ہے نا جی گرم ہو اور ڈی سولڈ ہو۔ جب یہ میلٹنگ پوائنٹ اس کا آ جائے گا تو اس کو آرام سے اٹھا لیں۔ ایک اور پارٹ ہے، اس کو لگا کے، یعنی کہ اس آئی سی کو ہم لگا رہے ہیں، اس کے لیے دیکھیں آپ کہ ہیٹ گن کو تقریباً 60 کے اینگل پر سیٹ کیا ہے اور موو کر رہے ہیں آہستہ آہستہ، تاکہ جو ٹمپریچر ہے وہ آہستہ آہستہ جو ہے نا آگے شفٹ ہوتا رہے، اور جب اس کا میلٹنگ پوائنٹ آ جاتا ہے تو پھر یہ دیکھیں یہ سولڈ ہو رہا ہے۔ اسی طریقے سے یہ دیکھیں ایک چارجنگ پورٹ ہے، چارجنگ بلاک ہے آپ کے موبائل فون کا، یہ اتار کے دکھا رہے ہیں۔ پہلے تو آپ اس کی نوزل کی پوزیشن چیک کریں، تقریباً 60 کے اینگل پر رکھا ہوا ہے اس کو، اور 1 انچ کے فاصلے پر رکھا ہوا ہے، ایک جگہ پر نہیں روک رہے، آہستہ آہستہ موو کر رہے ہیں۔ اگر آپ اسے ایک جگہ پر روک کے بورڈ کو ہیٹ دیتے ہیں تو اس سے بورڈ بھی خراب ہونے کا ڈر ہو سکتا ہے، اس لیے اس کو حرکت دیتے رہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ کے لیے موبائل فون ریپیئرنگ کا اور موبائل فون ریپیئرنگ میں ٹولز جو یوز ہوتے ہیں ان کا لیکچر لے کے آپ کے پاس حاضر ہوں گا۔ اگر آپ نے موبائل فون ریپیئرنگ ٹریننگ کے مکمل لیکچر حاصل کرنے ہوں تو آپ ہم سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں بہت جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔